गाइस, नए ब्लॉग में स्वागत है आपका। गाइस आज हम पोस्टिंग पे हैं, देख सकते होंगे आप, मैं और हर्ष कुमार याजी। ओए तू जहाँ रख ले, याजी हटा। इधर देख, ब्लॉग में हाई कर। काला क्यों आ रहा है? अच्छा, अरे नहीं रे, देख तो हाई तो कर ब्लॉग में भाई, ऑडियंस को। क्या बोले तुम्हारे ऑडियंस को, बताओ। क्या बोलो, कुछ तो बोलो। क्या कर रहा है आज यार तुम? हे गाइस, सो हमारी ड्यूटी लग चुकी है प्रियांशु शेखर के साथ। जोर से बोल, इसमें आना भी तो चाहिए आवाज। कोई ना भाई, जो डॉक्टर प्रियांशु है ये माउथ स्पेशलिस्ट हो चुके हैं। अब हमारा जितने भी व्यू है एक्सरे में सारे यही कर रहे हैं। आज इन्होंने करीब 150 बंदों का एक्सरे कर दिया। थोड़ा ज्यादा हो गया वैसे फिर भी हम लोग जब से आए थे पूरा भीड़ खत्म हो गया भाई, चढ़ गए थे सारे पेशेंट भाई। हम जब आए डॉक्टर प्रियांशु हो चुके हैं, सबको पता चल गया डॉक्टर प्रियांशु हो चुके हैं। कोई नहीं आ रहा एक्सरे, कोई नहीं आ रहा है क्योंकि कॉलेज का छुट्टी हो गया और पेशेंट भी बहुत कम है, तो सारे जा रखे हैं। और ऑलमोस्ट आज हम 80 के आसपास एक्सरे और MRI करते। एक देख सकते हो एक पेशेंट का यहाँ, इसको बोलते हैं कौन सा व्यू? ये PNS वाटर व्यू। हाँ, वाटर्स व्यू। मशीन तो दिखाओगे गाइस, मशीन देख सकते हो, एक खोखा का पूरा लाइट कोर्स एक तरफ, RIT एक तरफ, हमेशा की तरह RIT एक तरफ, लाइट कोर्स एक तरफ। अभी यहाँ पे ना बहुत डीन से एक ही दरख्वास्त है मेरी। RIT को सबसे ऊपर अलग करो, इसको ऊपर है ही भाई, ऊपर है ही एक्चुअली ऊपर है, बट ये है कि लाइट में बहुत सारा कोर्स इसकी वजह से मिक्स हो जाता है, यूनिफॉर्म की वजह से। ठीक है, यूनिफॉर्म सेम है ना, तो इसलिए मिक्स हो जाता है गाइस। चेंज करवाने की मांग कर देगा, सोच रहा हूँ क्योंकि सबसे ज्यादा भी बच्चे इसी में हैं। So guys, now RIT department is under our control. इधर डॉक्टर प्रियांशु बैठे हुए हैं जो कि हमारे स्पेशलिस्ट हैं ऑर्थो के। और ये डॉक्टर हर्ष हमारे, और आप देख सकते हैं पीछे एक खोखे की मशीन है जो कि हमारे भरोसे छोड़ के गए हैं लोग, और इसको हम अच्छे से संभालना जानते हैं, इसलिए डोंट वरी गाइस। सो गाइस, डॉक्टर प्रियांशु बता रहे हैं एक्नॉलेज कैसे किया जाता है, वो भी जब आप DR की मशीन पे बैठते हो तब। देख यहाँ पे ना, UHID खोलना, ठीक है? हाँ, UHID खोलना, इसमें बढ़ना है, नंबर डालना है। इसमें ना जो ये रिपोर्ट होगा, इसमें UHID नंबर दिया होता है। ओके, ठीक है, इसमें जाना, UHID नंबर डालना, ठीक है। उसके बाद यहाँ से ऑल पे ही रहने देना, कुछ नहीं करना, केवल UHID नंबर डालने के बाद यहाँ पे रिफ्रेश करेगा ना, नाम आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद नाम आएगा, उस पर ऐसे क्लिक करना होता है, जो भी नाम आएगा क्लिक करके यहाँ एक्नॉलेज, बस। तो जैसे कि आप लोगों ने देखा, प्रियांशु जी काफ़ी अच्छा समझा देते हैं। ठीक है भाई, हम बैठ के थक गए हैं। देखिए हर्ष क्या कर रहा है बोल, सांस रोक के रखिएगा एक लंबी सांस लीजिए और रोक के रखिए, देन एक्सपोज। बंद कर दे, चाय लेके आओ, माइक में अनाउंस क्या अंदर से। भाई पेशेंट तो आ नहीं रहे हैं अब, क्योंकि हो गया एक्सपेरिमेंट, तो अब मैं एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं हम लोग खुद पे। चल रहा हूँ मैं, उधर से बोलूँगा ये सुनेगा। ये भाई एक्सरे मशीन, कहाँ से हट जाए भाई? सुनाई दे रहा है तेरे को? क्या सुनाई दे रहा है? कहाँ से हट जाए भाई? ठीक, सब दे रहा है क्या दे रहा है ऐसा दिखता है कुछ भाई, अंदर बैठने का सिस्टम। और उधर देखो भाई, ये बाहर यहाँ पेशेंट बैठते हैं, पूरा खाली हो गया हॉस्पिटल भाई, पूरा खाली हॉस्पिटल, एक भी पेशेंट नहीं है अब, एक भी पेशेंट नहीं है भाई। यहाँ रिपोर्ट बनता है और यहाँ सिस्टम है। मशीन देखो भाई, ये मूव कर रहा है, वो दिख रहा होगा आपको थोड़ा सा इधर जाते हुए। ओके, सोच रहे हैं हम ओके रिपोर्ट है, चलते हैं भाई, हमारा बहुत ड्यूटी कर लिया हम भी सोच रहे हैं हम जाना चाहिए, चलना चाहिए हमें, भूख लग गया है, 7 बज गया शाम का। चलो गाइस, भाई बहुत तेज आंधी आया है। GT का हॉस्टल का कंचनजंगा का बोर्ड वहां से उड़ के यहाँ आया है।
मेरे कदमों के नीचे। और ये टाइल्स का हाल देख लो भाई, आंधी में कैसे उड़ा। बहुत तेज आंधी आ रखा है, बहुत तेज। कहाँ जा रहे हो ओए? सब नीचे जा रहे हैं। ये देखो भाई, सब उड़ गया है पूरा। इधर से मौसम हो रखा है बहुत कदर, बादल से उड़ गया भाई। ये देखो नीचे भाग गया है सब आंधी का मजा लेने। ओए ये बोल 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 भाई। ये मौसम क्या, देखो पेड़ को देख के समझ जा रहे होगे। अरे हम ही तो देखे सबसे पहले। आ जाओ। अब भाई हम ही देखे सबसे पहले। थोड़ी आता है, आया यार, हम लोग के यहाँ थोड़ी आया यार। कौन आया? क्या हुआ? वार्डन आया। क्या है वार्डन? भाई देख सकते हो सुनामी आ रही है क्या? साइक्लोन। अक्षत कुछ कहना चाहते हैं? यार हम लोग बच गए पूरा। भाई साहब क्या तेज आंधी आ रही है, देख सकते हो आप। पूरा उड़ मत जाइए भाई साहब, तगड़ी। अरे उड़ मत जाइए तू भाई। हाँ उड़ के आएगा इधर पीछे। रूम भर गया भाई। मिट्टी मिट्टी हो गया। ये है भाई कंचन इंडिया की स्थिति अभी। पूरा धूल धूल हो गया है, काम नहीं हो रहा है। ये बांसुरी कौन बजा रहा है? हाँ? गेट ऐसा आवाज करता है? अरे वो है क्या? नहीं नहीं, इधर आवाज हो रहा है देखो भाई। इसमें से बड़ा अजीब आवाज आ रहा है। हवा पास है। अगर कोई सुन सकता है तो सुनो। भाई किसी को सुनाई दे रही है तो सुनो, बहुत अजीब आवाज आ रहा है। क्या चल रहा है? ये अंदर क्या चल रहा है? तेरा काला जादू। अरे कुछ तो गड़बड़ है। क्या हो रहा है? A few moments later. लंबू ये तू क्या बन का है भाई? 7 फुट का लौंडा। ऋतु लटी है सामने से। लाइट जला।